खांसी बुखार यानी बुखार के साथ जब खांसी भी आती है दोस्तों, उसके उपचार के लिए 10 ग्राम तुलसी रस, 20 ग्राम शहद और 5 ग्राम अदरक का रस मिलाकर एक बड़ा चम्मच भरकर पिला दें। अद्भुत योग है, आजमा कर जरूर देखें दोस्तों, ये एकदम सटीक औषधियाँ। इसका एक दूसरा योग इस तरह से है दोस्तों, 11 पत्ते तुलसी और 11 दाने काली मिर्च दोनों को पानी में पीसकर छान लें और आग में मिट्टी का खाली कुल्हड़ पकाकर लाल कर दें। जब वो एकदम लाल हो जाए तो तुलसी काली मिर्च का घोल जो आपने बना रखा है उसमें छौंक दें, जैसे कि दाल को छौंकते हैं। या घोल गुनगुना रहा हो जाने पर काला नमक मिलाकर पिला दें। खांसी बुखार समूल निकल भागेंगे दोस्तों, एकदम